नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया हाईएस्ट न्यूज़। आंखों देखी खबर सबसे पहले। आइए नजर डालते हैं आज की इस खबर पर। बारिश की वजह से मकान की दीवार गिरी, एक बड़ा हादसा टला। मामला थाना लाइन पार्क क्षेत्र के अंतर्गत रामनगर के टॉकीज के पास का है, जहां आज सुबह करीब 9 बजे शिशुपाल सिंह राठौर के मकान की दीवार पलट गई। उसमें महेंद्र पुत्र नेकसेलाल अपनी बीवी, 2 लड़के और 4 बेटियों के साथ रहता था। करीब सुबह 9 बजे मकान की दीवार भरभरा कर गिर गई। अगर यह दीवार रात्रि के पलटी तो हो सकता था एक बड़ा हादसा। दीवार की चपेट में आने एक ढकेल, 20 चूड़ी के तोड़े, 3 चारपाई और सारा गृहस्थी का सामान टूट गया। अच्छा जी, शिशपाल जी, ये बताइए मकान पर कैसे गिर गया? कितना नुकसान हुआ? अच्छा महेंद्र सिंह जी, ये तुम्हारे मकान की दीवार गिरी है, कैसे गिरी? आपका मकान है किसका? आपका कितना नुकसान हुआ है? नुकसान 30-40 हज़ार हुआ है। मकान मालिक आए थे?